दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि छींकते वक्त हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती हैं? आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि अगर छींकते समय हम अपनी आंखें खुली रखेंगे तो हमारी आंखें बाहर आ जाएंगी, पर असलियत में ऐसा नहीं होता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर ये अफवाह है तो छींकते वक्त हमारी आंखें बंद क्यों होती हैं? ऐसा इसलिए होता है ताकि हमारी नाक और मुंह से निकली हुई छींटों से आंखों में जलन न पैदा हो।